तो दोस्तों मेरे YouTube चैनल पे आप सबका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आईओमे पे आप भी ऑडियो कॉल वीडियो कॉल करते हैं और क्या होता है, आवाज़ आपको बिल्कुल सुनाई नहीं पड़ता है या थोड़ा सा रुक रुक के आवाज़ जाता है, या आप एक ही बात को 3 बार 4 बार इधर से बोलते हैं, उधर जा कर के काफ़ी देर के बाद उधर सुनाई देता है। तो इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स आउट करेंगे दोस्तों, मैं आज वही बात करने वाला हूँ। देखिए दोस्तों, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, नहीं तो आपको पूरा समझ में नहीं आएगा। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा तभी पूरा समझ में आएगा। तो दोस्तों आपको करना क्या है, आपको सबसे पहले देखिए आपको फ़ोन के सेटिंग में आपको चले जाना है। देखिए मैं आपको फ़ोन के सेटिंग में लेके जा रहा हूँ। फ़ोन के सेटिंग में जाने के बाद से आपको इधर ऐप्स आपको देखना है। ऐप्स किधर है, देखिए ये रहा ऐप सेटिंग। किसी में ऐप मैनेजर भी बोल के होता है, कोई फ़ोन में थोड़ा डिफरेंट होता है, तो आपको चेक कर लेना है। तो देखिए इसमें ऐप सेटिंग है या ऐप मैनेजर है, तो उसमें आपको क्लिक करना है। देखिए हमारा में ऐप सेटिंग है, ऐप सेटिंग में हमने क्लिक किया। क्लिक करने के बाद से देखिए आपको मैनेज ऐप्स आपको दिख जाता है। इधर मैनेज ऐप्स पर आपको क्लिक कर लेना है। इधर क्लिक करेंगे, उसके बाद से देखिए इसमें अपने फ़ोन का जितना भी एप्लीकेशन है इसमें पूरा शो करेगा, इसमें पूरा आपको इसमें दिखाई देगा। तो इसमें आपको आईएमओ किधर है, वो आईएमओ को आपको फाइंड कर लेना है। देखिए दोस्तों आईएमओ को इसमें फाइंड कर लेना है। तो देखिए ये रहा आईएमओ, आईएमओ आ गया। आईएमओ पे आपको इसे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद से दोस्तों आपको करना क्या है, इधर देखिए ऐप परमिशन आपको इधर देखिए लिखा हुआ है, तो ऐप परमिशन पे आपको क्लिक करना है। देखिए हमने क्लिक कर दिया। अभी ऐप परमिशन पे क्लिक करने के बाद से सबसे ऊपर में आपको कैमरा दिख जाता है। देखिए कैमरा पर हमने क्लिक किया। अब देखिए दोस्तों कैमरा पे अगर डोंट अलाउ करके रखा हुआ है तो आपका वीडियो कॉल बात ही नहीं होगा या आवाज़ भी नहीं जाएगा। तो आपको सबसे क्या करना है कि ऊपर में अलाउ ओनली वाइल यूजिंग द ऐप, इस पे आपको ऐसे अलाउ करके रखना है। इसको अलाउ इसको कर दिया, उसके बाद से थोड़ा सा बैक आना है। बैक आने के बाद से देखिए दोस्तों इधर माइक्रोफोन आपको दिख जाता है, कॉन्टैक्ट है, कॉन्टैक्ट को भी आपको अलाउ करके रखना है। उसके बाद से नीचे देखिए ये इंपॉर्टेंट है माइक्रोफोन, माइक्रोफोन पे आपको इसे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद से देखिए दोस्तों अगर इसमें भी अगर आपका इसे डोंट अलाउ है तो आवाज़ सुनाई नहीं पड़ेगा, प्रॉब्लम होगा, आवाज़ नहीं जाएगा बराबर। तो इसको भी आपको अलाउ करके रखना है। अगर आपका डोंट अलाउ है तो आपको इसको अलाउ कर देना है, अलाउ करके ही रखना है। तो दोस्तों उसके बाद से ये सेटिंग हो गया। उसके बाद से थोड़ा सा आपको बैक जाना है। बैक जाने के बाद से आपको देखिए इधर रेस्ट्रिकेट डाटा यूजेज इधर आपको दिख जाता है। इसको भी एक बार आपको चेक कर लेना है। देखिए मैं क्लिक करता हूँ। अभी देखिए दोस्तों इसमें मान लीजिए सिम 2 में आपका डाटा है और सिम 1 आप सेलेक्ट करके रखे हैं, तो आपका आईएमओ काम नहीं करेगा। इसलिए आपका जो सिम में डेटा है, जिससे मान लीजिए सिम 1 में डेटा है तो सिम 1 पे क्लिक करके आपको इसे ओके कर देना है, जो भी है उसमें ओके कर देना है इसे। ये हो गया। उसके बाद से दोस्तों करना क्या है, आपको एक बार सबसे नीचे में देखिए आपको दिख जाता है फोर्स स्टॉप लिखा है, तो एक बार फोर्स स्टॉप आपको करना है। उसके बाद से क्लियर डाटा लिखा हुआ है, तो एक बार क्लियर डाटा पे इसे क्लिक कीजिएगा। और उसके बाद से क्लियर ऑल डाटा पे आपको नहीं क्लिक करना है, क्लियर कैच है, क्लियर कैचे पे आपको एक बार इसे क्लिक करके फिर से इसे ओके कर देना है। ये हो गया। इतना आप कर लिया। इतना करने के बाद से देखिए दोस्तों आपको बैक चले जाना है। बैक चले जाने के बाद से अभी आपको मैं अपना आईएमओ पे लेके चलता हूँ। देखिए आईएमओ को ओपन कीजिएगा, अपने प्रोफाइल पे चले जाना है। प्रोफाइल पे जाने के बाद से देखिए सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद से देखिए दोस्तों आपको करना क्या है, इधर देखिए प्राइवेसी लिखा है, उसके नीचे कॉल है, तो कॉल पे आपको इसे क्लिक कर देना है। देखिए कॉल पे क्लिक करना है। उसके बाद से देखिए इस पर क्या क्या लिखा है, इस पर माई कॉन्टैक्ट है, कस्टम है, नोबडी है। तो अगर आपका इसमें नोबडी पे इसे है, नोबडी पे मान लीजिए क्लिक करके रखे हैं, तो आपको कोई भी फ़ोन करेगा आपका आईएमओ पे कॉल लगेगा ही नहीं, आपके आईएमओ पे कॉल आएगा ही नहीं। तो आपको करना क्या है, माई कॉन्टैक्ट पे आपको ऐसे क्लिक कर देना है। देखिए दोस्तों क्लिक कर देना है। अगर एवरीवन पे करते हैं तो मतलब कोई भी कॉल कर सकता है, लेकिन सबसे अच्छा रहेगा कि आप माई कॉन्टैक्ट में ही करके इसको रखिए। आपके फ़ोन में जो भी नंबर सेव है
वही आदमी कॉल करेगा, दूसरा आदमी कॉल नहीं करेगा। तो दोस्तों उसके बाद से आपको करना क्या है, फिर से इसे बैक चले जाना है। बैक जाने के बाद से दोस्तों आपको सेटिंग में एक बार जा कर के अपना फ़ोन का जो कनेक्शन है वो एक बार उसको चेक कर लेना है। देखिए सेटिंग में जाइएगा, सेटिंग में जाने के बाद से सिम कार्ड एंड मोबाइल नेटवर्क पे आपको चले जाना है। अब जो सिम में आपका डेटा है, जैसे सिम वन में देखिए हमारा डेटा है, उसके बाद से नेटवर्क आप एक बार चेक करना है, एक बार सर्च कर लीजिएगा। जैसे प्रेफरेंस नेटवर्क टाइप देखिए हमारा 4 LTE है, 4G है। उसके बाद से एक बार आपको नेटवर्क ऐसे सर्च भी कर लेना है। देखिए मोबाइल डाटा में अभी ऑफ नहीं करूँगा, तो अभी इसमें आपको नेटवर्क सर्च करके और 4G जब आता है तो एक बार रजिस्टर्ड कर लेना है। इतना कर लेते हैं तो दोस्तों आपका ये प्रॉब्लम है IMO पे जो साउंड आने का, न सुनाई देने का, ये प्रॉब्लम हमेशा के लिए सॉल्व हो जाएगा। तो दोस्तों वीडियो अगर थोड़ी सी भी वीडियो में अगर अच्छी लगी हो, वीडियो में कुछ आपसे कुछ इसमें सीखा, तो दोस्तों वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं कुछ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।